आमिर भाई। हाँ भाई। जो आप सहारा बड़ी खसरी कबूतरी लेके अभी तक अपने पब्लिक को शौक नहीं करवाया। भाई शौक कराऊंगा लेकिन एक शर्त पर भाई। क्या भाई? भाई मेरे इस वीडियो में 10,000 लाइक और 10,000 चैनल में सब्सक्राइबर आएंगे तभी शौक कराऊंगा। भाई की वीडियो में 10,000 लाइक 10,000 सब्सक्राइबर जाएंगे पक्का भाई। भाई? हाँ भाई मेरे शौक करवाइए। भाई ये है वो सहारनपुरी खसरी कबूतरी। तो भाई मैंने आप इसको शौक करे भाई। ये बहुत ही अच्छी भाई ये कबूतरी है भाई। और भाई इस कबूतरी की ऐसी खासियत है कि भाई मैं सुबह 5 बजे उड़ाऊँ ना तो ये शाम को 6 बजे ही अपने घर पर बैठेगी। बहुत अच्छी भाई नज़र की भाई ये कबूतरी है। तो भाई इस वीडियो में लाइक करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें।